Hello, my dear student. Welcome to the subject name is Environmental Science. Today, we are going to discuss another topic of Unit 7. And in previous session, we have discussed about the human population environment topic. This is 67. Here, I have displayed the syllabus of Unit 7. Yesterday, we have covered 67 lecture. Today, we are going to cover 68. And this is the topic we are going to cover in this particular unit. So, ye 67 to 74 topics hain jo hum ye topics hain jo hum cover karenge 7th unit mein, jisko maine last time pe 67 cover kara liye. Then I'm going to discuss about the today, that is a 68 letter, that is a human population growth and variation among the nation. So let's start with the topic of today, population growth and variation among the nation, that is a 68 lecture. So, my dear student, here you can see the population growth. As you are aware that what do you mean by the population growth? At a given period of a time, change in the size of population, that is a population growth. Kisi particular time period mein, jab hi population ki size mein increasement hota hai, change hota hai, that is a population growth. Population growth may be negative or positive ho sakta hai, niche bhi ja sakti hai population growth and abab bhi ho sakti hai. And at any specific time, the change in the shape of the population of a particular geographical area or region, that is a population growth. Kisi particular time period mein change jab aata hai kisi population mein ya jansankhya mein jab change aata hai particular geographical region mein, that is known as population growth. Isko kya bolte hain? Population growth kehte hain. Now you can see that in the past, infant and the childhood death and the short lifespan used to limit population growth. तो पहले time पर childhood की death होना, infant बच मतलब या कम lifespan होना, medical की facilities नहीं ज़्यादा नहीं थी. तो हमारी जो population growth थी वो बहुत limited थी. But in today world, due to the improvised nutrition, medical facility, sanitization kind of facility, human health care, and the more babies are survived in their first few year of life, and it leads to population growth, and the combination of the continuing high birth rate and low birth rate is creating a rapid population increase in many countries. In Asia and Latin America and Africa, people are generally lived longer. It took the entire history of the humankind for a population to reach 1 billion around 1810. And just 120 years later, this doubled to 2 billion people. So you can suppose that how the population growth grew. Then the 4 billion people within the 45 years in 1997, the number of people has raised from 4.4 billion in 1980 to 5 billion by 1997. So 1980 se leke 97 ki beech mein 5.8 billion ki kareeb changes aaye, and the 7 billion of today, and it estimated that population could double again to the 11 billion in the less than 40 years. So 40 saalon mein bhi billion se zyada पॉपुलेशन हो जाएगी. तो ये आप सपोज कर सकते हैं हाउ फास्ट अवर पॉपुलेशन इज ग्रो एंड ग्रोथ पॉपुलेशन ग्रोथ कितनी ज्यादा हो रही है. दिस मींस दैट मोर एंड मोर पीपल आर एडिंग ईच डे देन एट एनी अदर टाइम इन ह्यूमन हिस्ट्री. एंड अकॉर्डिंग टू द रिपोर्ट बाय द यूनाइटेड नेशन पब्लिक फंड की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग टोटल पॉपुलेशन लाइकली टू रीच 10 बिलियन बाय 2025 तक हम 10 बिलियन अचीव कर लेंगे एंड ग्रो टू 12 बिलियन बाय द नेक्स्ट सेंचुरी. तो 14 बिलियन के करीब हम अचीव कर लेंगे पॉपुलेशन ग्रोथ. बोथ डेथ रेट एंड द बर्थ रेट हैव फॉलन ड्यू बट डेथ रेट हैव फॉलन फास्टर देन द बर्थ रेट. तो जो बर्थ रेट है और डेथ रेट है दोनों के दोनों गिर रहे हैं, और जो डेथ रेट है वो ज्यादा कम हो रही है एज कम्पेयर टू द बर्थ रेट. तो बर्थ रेट ज्यादा हो रही है, डेथ रेट इतना ही होती है, सो पॉपुलेशन और बढ़ रही है. एंड देयर आर थ्री बर्थ फॉर ईच फॉर वन डेथ विथ 1.6 बर्थ फॉर वन डेथ इन मोस्ट डेवलप्ड कंट्रीज. मीन्स तीन बर्थ हो रही है तो एक की डेथ हो रही है. तो इस विथ कंपेरिजन टू दर्थ मोस्ट मोर एंड मोर बर्थ रेट आर इन कंपेरिजन टू द बर्थ एंड इट इज अ 3.3 बर्थ फॉर द वन डेथ इन लेस डेवलप्ड कंट्रीज. तो लेस डेवलप्ड कंट्रीज में जो बर्थ रेट है वो ज्यादा है एंड इट्स कंपेयर्ड टू डेवलप्ड कंट्री. तो इट्स यू कैन सपोज दैट कि यहाँ पर 3.3 बर्थ फॉर द वन डेथ इन लेस डेवलप्ड कंट्रीज में 3.3 बर्थ है एज कंपेयर्ड
टू द डेवलप्ड नेशन. तो यहाँ पर कंट्रीज में पॉपुलेशन ग्रोथ बढ़ रही है एंड द पॉपुलेशन ग्रोथ इंक्रीजिंग अ बिलियन फॉर अ एवरी डजन ऑफ ईयर. तो यहाँ बिलियन के करीब हमारी पॉपुलेशन ग्रोथ कर रही है. वट आर द कॉजेज ऑफ द पॉपुलेशन ग्रोथ? एज यू नो दैट पॉपुलेशन ग्रोथ के जो मैक्सिमम जो कारण है वो रीजन यही है कि ग्रोथ तभी बढ़ती है किसी भी चीज़ की जब वेन द थिंग्स और द पॉपुलेशन गेट द सफिशेंट काइंड ऑफ रिसोर्सेज एंड दे वेन दे इंक्रीज इन द फूड प्रोडक्शन एंड द डिस्ट्रीब्यूशन. अगर इंक्रीज होता है तो फ्लरिश करती है ग्रोथ, पॉपुलेशन फ्लरिश करेगी. फ्लरिश करेगी तो पॉपुलेशन ग्रोथ इंक्रीज करेगी, पब्लिक हेल्थ इंक्रीज करेगा, देन इट ऑल्सो इंक्रीज द पॉपुलेशन ग्रोथ. एंड वेन द मेडिकल टेक्नोलॉजी अलॉन्ग विद द गेन्स इन एजुकेशन, इंक्रीज इन स्टैंडर्ड ऑफ द लिविंग विद इन द डेवलपिंग नेशन, देन इट ऑल्सो लीड्स टू इंक्रीज द पॉपुलेशन ग्रोथ. द पीपल वर एबल टू फाइट एंड क्योर डेडली जर्म्स दैट वन किल दैम. तो पीपल आर ऑल्सो देर इम्यूनिटी ऑल्सो इंक्रीज. एंड इन एडिशन टू दैट बिकॉज ऑफ द टेक्नोलॉजी पीपल कुड प्रोड्यूस मोर एंड मोर डिफरेंट काइंड ऑफ फूड ग्रेजुअली ओवर पीरियड ऑफ टाइम. एंड द डिस्कवरी एंड इन्वेंशन ऑफ दिस वराइटी ऑफ फूड लोअर द डेथ रेट एंड इम्प्रूविंग द क्वालिटी ऑफ लाइफ फॉर द मोस्ट पीपल एंड इट लीड्स टू पॉपुलेशन ग्रोथ. दे आर द इंक्रीज इन द फूड प्रोडक्शन एंड डिस्ट्रीब्यूशन, इम्प्रूवमेंट द पब्लिक विच लीड टू इंक्रीज फर्टिलिटी रेट. इफ द पॉपुलेशन एंड द पब्लिक हेल्थ इंक्रीज और इम्प्रूव, इट लीड्स टू इंक्रीज द फर्टिलिटी रेट एंड इट इंक्रीज द बर्थ रेट एंड इट डिक्रीज द मॉर्टेलिटी, मीन्स मृत्यु दर जो है वो डिक्रीज जाती है और बर्थ रेट क्या होती है इंक्रीज जाती है ड्यू टू द बेटर हेल्थ और बेटर फैसिलिटी टू द ह्यूमन काइंड. Medical technology along with the gains in education, increase in standard of living, people able to file dreadful germs. In sab reasons ke karan kya hai? Zyada improving ho rahi hai, population growth bahut zyada increase kar rahi hai. So what are the consequences of the rapid population growth? Poverty is a condition of the chronic deprivation and need at the family level. To kya population growth ka consequences kya hai? We have already discussed that हम जितनी भी पॉवर्टी है वो और ज्यादा बढ़ेगी. अगर पॉपुलेशन ग्रोथ बढ़ेगी तो लोगों की नीड बढ़ेगी, तो एवरीवन नॉट एबल टू गेट द प्रॉपर फैसिलिटी. तो इस पॉपुलेशन ग्रोथ के बढ़ने के कारण पॉवर्टी क्रिएज होगी. एंड पॉवर्टी प्रॉवर्टी मीन्स गरीबी इज अ मेजर कंसर्न ऑफ ह्यूमन काइंड बिकॉज पॉवर्टी एवरीवेयर रिड्यूस द ह्यूमन बींग टू अ लो लेवल ऑफ एग्जिस्टेंस. तो हमने देखा कि पॉपुलेशन ग्रोथ बढ़ रही है, पर पॉपुलेशन ग्रोथ बढ़ने के बाद रैपिड ग्रोथ बढ़ने के कारण कुछ कॉन्सिक्वेंसेस भी ऑल्सो अवेलेबल. और कॉन्सिक्वेंसेस क्या है कि पॉवर्टी आएगी, हर एक इंसान को उसका राइट नहीं मिल, बेसिक फैसिलिटी नहीं मिल पाएगी. एंड पुअर पीपल लैक फैसिलिटी टू इनफ लैंड एंड इनकम टू मीट द बेसिक नीड्स. एंड दिस इज लैक ऑफ बेसिक नीड रिजल्ट इन फिजिकल वीकनेस एंड पुअर हेल्थ. एंड पुअर हेल्थ डिक्रीज द एबिलिटी ऑफ पीपल poor to work and put them into the deeper into the poverty. So due to the rapid population growth, the poverty increase. In spite of the allowing poverty to persist, important limit to our number and defense in population, lack of adequate food, water, shelter, education, employment also decrease due to this population growth. Rich and poor countries are affected by the population growth. हर एक कंट्री जो है, चाहे वो रिच है पुअर, हर एक कंट्री अफेक्टेड होती है पॉपुलेशन ग्रोथ से. सो थ्रू द पॉपुलेशन ऑफ द इंडस्ट्रीज कंट्रीज आल्सो ग्रोइंग एंड मोर स्लोली देन ऑफ द डेवलपिंग कंट्रीज डेवलपिंग वंस. तो जो पॉपुलेशन है वो इंडस्ट्रीज कंट्रीज की इतनी ज्यादा ग्रो नहीं हो रही है. इंडस्ट्रियल कंट्रीज जो है आर ग्रोइंग मोर स्लोली देन ऑफ द डेवलपिंग कंट्री. तो यहाँ पर मेन इंपॉर्टेंट थिंग है कि जो पॉपुलेशन है इंडस्ट्रियल कंट्रीज की आर ग्रोइंग मोर स्लोली. जो इंडस्ट्रियल कंट्री है उनकी तो पॉपुलेशन इतनी ज्यादा नहीं है, पर डेवलपिंग कंट्रीज की ज्यादा पॉपुलेशन ग्रो हो रही है. और इट लीड्स टू डिक्रीज देयर डेवलपिंग प्रोसेस. एट द प्रेजेंट ग्रोथ रेट द पॉपुलेशन ऑफ द इकोनॉमिकल डेवलप्ड कंट्रीज जितनी भी है वो डबल इन 120 ईयर्स. तो पॉपुलेशन जो है अभी आज की डेट में एट प्रेजेंट ग्रोथ रेट द पॉपुलेशन ऑफ इकोनॉमिकल डेवलप जितनी भी इकोनॉमिकल डेवलप कंट्री है वो डबल हो जाएगी 120 इयर्स में. एंड द करंट एंड द प्रोजेक्टेड पॉपुलेशन ग्रोथ कॉल्स फॉर द इंक्रीज एफर्ट टू मीट द बेसिक नीड. तो जैसे जैसे पॉपुलेशन ग्रोथ बढ़ेगी और ज्यादा फूड वाटर हेल्थ केयर टेक्नोलॉजी एंड एजुकेशन प्रेशर और ज्यादा नीड क्रिएट होगी. और इन पुअरेस्ट कंट्री द मैसिव एफर्ट नीड टू बी कीप सोशल इकोनॉमिकल कंडीशन फॉर डेट रूटीन फंड. तो जितनी भी डेवलपिंग कंट्रीज है पुअरेस्ट कंट्री है उनके पे बहुत ज्यादा इसका नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है पॉपुलेशन ग्रोथ का. तो मैनी कंट्री हैव लैक ऑफ एडिक्वेट सप्लाई ऑफ बेसिक मटेरियल टू नीड टू सपोर्ट देयर करंट पॉपुलेशन. एंड रैपिड पॉपुलेशन ग्रोथ अफेक्ट बोथ द ओवरऑल क्वालिटी ऑफ लाइफ एंड द डिग्री ऑफ ह्यूमन सफरिंग ऑन द अर्थ.
तो हमने देखा भी कैसे एक पॉपुलेशन ग्रोथ किस तरह से कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं, क्या रीजन होता है कि पॉपुलेशन ग्रोथ बढ़ रही है या घट रही है, या उसकी वजह से नेगेटिव इम्पैक्ट क्या पड़ता है ह्यूमन काइंड में. अब नाउ वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट द वेरिएशन अमंग द नेशंस रिलेटेड टू द ह्यूमन पॉपुलेशन. अफगानिस्तान एंड इथियोपिया हैव हाई रेट, हाई बर्थ रेट है एंड हाई डेथ रेट है, वाइल द ग्वाटेमाला एंड द सीरिया हैव अ हाई बर्थ रेट एंड लो बर्थ लो डेथ रेट. And Sweden and UK has characterized by the low birth rate and death rate. तो मृत्यु दर और जीवन दर की बात हो रही है, बर्थ रेट में जितना जितने ज्यादा बर्थ होना और डेथ रेट में जितना. तो रशियन जर्मनी का लो बर्थ रेट है एंड हाई डेथ रेट है. तो बर्थ रेट उतना ज्यादा नहीं है मगर डेथ रेट ज्यादा है. तो यहाँ रशियन जर्मनी की कंपनी में ड्यू टू द पॉलिटिकल अनरेस्ट, पॉलिटिकल प्रेशर के कारण, पॉलिटिकल डिस्टर्बेंस के कारण यहाँ पर ऐसा होता है कि ज्यादा बर्थ रेट नहीं है. पॉपुलेशन डेंसिटी इज हाईएस्ट इन साउथ एशिया. तो साउथ एशिया की सबसे ज्यादा पॉपुलेशन डेंसिटी है. 60% ऑफ पॉपुलेशन डिपेंड ऑन द 30% ऑफ इट्स लैंड. जितनी भी पॉपुलेशन है वो ज्यादा 60% पॉपुलेशन है वो 30% लैंड में यूज कर पा रही है. मीन्स इतनी ज्यादा पॉपुलेशन है कि लैंड कम पड़ रहा है. एन एवरेज डेंसिटी ऑफ द वर्ल्ड पॉपुलेशन इज 42% पर स्क्वायर किलोमीटर. तो एवरेज जो डेंसिटी है वर्ल्ड की वो क्या है, 42% पर स्क्वायर किलोमीटर में है. एंड इंडिया डेंसिटी इज 324% पर स्क्वायर किलोमीटर, मतलब एक पर्सन के लिए 324 स्क्वायर किलोमीटर है. तो 324% यूजिंग पर स्क्वायर किलोमीटर, ये एक डेंसिटी शोइंग दैट कितना पर्सन के लिए कितने. तो कितनी कम स्पेस है एक पर्टिकुलर इंसान के लिए. यू कैन सपोज कि हमारे पास स्पेस और लैंड इतना नहीं है जितनी पॉपुलेशन है, तो प्रपोर्शन इतना नहीं है. और इट्स शोइंग दैट कि हाउ द पॉपुलेशन ग्रोथ इम्पैक्ट ऑन द आवर इन्वायरमेंट और नेचुरल रिसोर्सेज पे कितना इम्पैक्ट हो रहा है. उतने हमारे पास रिसोर्सेज नहीं है, लैंड नहीं है जितनी हमारी पॉपुलेशन ग्रोथ है. एंड द फैक्टर रिस्पॉन्सिबल फॉर द ग्रोथ आर इंक्रीज फर्टिलिटी रेट. तो जितने भी फैक्टर रिस्पॉन्सिबल है फॉर पॉपुलेशन ग्रोथ के आर इंक्रीज फर्टिलिटी रेट एंड बर्थ रेट एंड डिक्रीज मॉर्टिलिटी एंड मॉर्बिडिटी रेट. तो जितने भी फैक्टर्स हैं जो फैक्टर रिस्पॉन्सिबल फॉर द आर इंक्रीजिंग, क्या क्या फैक्टर है जिस वजह से फर्टिलिटी रेट इंक्रीज हो रहा है, बर्थ रेट इंक्रीज हो रहा है और डिक्रीज मॉर्बिलिटी एंड द मॉर्बिडिटी रेट क्यों हो रहा है. इग्नोरेंस, इलिटरेसी, जेंडर डिस्क्रिमिनेशन, अदर रीजन फॉर द पॉपुलेशन ग्रोथ ऑफ द पॉपुलेशन. तो ग्रोथ ऑफ पॉपुलेशन बढ़ रही है उसका नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ रहा है. पर पॉपुलेशन ग्रोथ क्यों बढ़ रही है, क्योंकि लिटरेसी के कारण, इलिटरेसी, जेंडर डिस्क्रिमिनेशन के कारण. तो ये सब रीजन है जिसकी वजह से पॉपुलेशन ग्रोथ और ज्यादा बढ़ रही है. फर्टिलिटी रेट है, फर्टिलिटी रेट मींस क्या होता है, नंबर ऑफ चाइल्ड बॉर्न पर वुमेन पर लाइफ टाइम. तो जितना पर वुमेन वन ईयर में एक उसमें कितना नंबर ऑफ चाइल्ड बॉर्न कर रही है. एंड जीरो पॉपुलेशन ग्रोथ मीन्स नंबर ऑफ बर्थ इक्वल टू द नंबर ऑफ डेथ. जीरो पॉपुलेशन ग्रोथ मीन जितनी डेथ हो रही है उतना ही बर्थ हो रहा है, तो इक्वलेंट हो जा रहा है. एंड रिप्लेसमेंट ऑफ फर्टिलिटी इक्वल टू 2.1 वेयर द पॉपुलेशन ग्रोथ विल बी एस्टैब्लिश. तो रिप्लेसमेंट इक्वल टू होना चाहिए 2.1 वेयर द पॉपुलेशन ग्रोथ विल बी एस्टैब्लिश. तो पॉपुलेशन ग्रोथ एस्टैब्लिश तभी होगी तो जब हम दोनों का बैलेंस होगा, ये जीरो पॉपुलेशन ग्रोथ होगी. एंड इन कंपेरिजन टू द डेवलपिंग कंट्रीज द एनुअल ग्रोथ रेट ऑफ द पॉपुलेशन इन डेवलप्ड कंट्री फेल रैपिडली. तो अगर हम डेवलपिंग कंट्रीज के कंपेरिजन में डेवलप कंट्रीज को देखें तो डेवलप्ड कंट्रीज जो है उनका एनुअल ग्रोथ ऑफ में उनका एनुअल ग्रोथ रेट ऑफ पॉपुलेशन क्या है, वो क्या है, फेल रैपिडली हो रहा है. एंड इन 2012 एनुअल पॉपुलेशन ग्रोथ ऑफ डेवलप्ड कंट्रीज वाज ओनली 17 लाख, वाइल इन डेवलपिंग कंट्री इट वाज 8.2 करोड़. तो यू कैन सपोज दैट डेवलपिंग कंट्रीज आर मोर, द ग्रोथ रेट, एनुअल ग्रोथ रेट ऑफ डेवलपिंग कंट्री आर मोर देन द डेवलप्ड कंट्री. तो एनुअल पॉपुलेशन ग्रोथ डेवलपिंग कंट्रीज का सबसे ज्यादा है. तो यू कैन सी हियर 8.25 करोड़ है, वाइल द डेवलप्ड कंट्री का 7 लाख करोड़ है पॉपुलेशन ग्रोथ. सो दिस इज ऑल अबाउट द टुडे सेशन एंड वी हैव लर्न अबाउट द पॉपुलेशन ग्रोथ क्या है और उसके क्या रीजन है कि पॉपुलेशन ग्रोथ के क्या नेगेटिव एंड कॉन्सिक्वेंसेज है और क्या वेरिएशन है अमंग द नेशन रिलेटेड टू द पॉपुलेशन. So this is all about the today's session. Thank you, my dear students.